जिंदगी में भाई तुम लोग क्या खास हो बहुत, मतलब अलग तरीके से गाने सुनने से तुम्हारी तीसरी आंख खुल जाएगी यार। क्या करते हैं आजकल के बच्चे। सही बात है यार, मैं भी ऐसी देखूंगा भाई। अगर कोई बच्चा अपने घर के बाहर होके ऐसे नाचता है ना यार, भाई कोई नहीं नाचता, चाहे वो बच्चा कितना हरामी हो और कितना बेशरम हो। कोई भी बच्चा अपने घर के बाहर खड़ा होके ऐसे नहीं नाचता बिना किसी वजह के। लेकिन यार ये तो एक स्किट है ना, तो स्किट में तो कुछ भी चलता है। बहन चो डायनासोर पैदा कर दो तुम लोग, चलता है यार, सब कुछ चलता है। नो क्या कर लेगा। जब इस बच्चे ने कहा ना नो क्या कर लेगा, मेरा पूरा शरीर कांप गया एकदम से। जैसे कुछ ज्यादा खट्टा खा लेते तब एकदम से हिल जाता ना पूरा शरीर, वैसा महसूस कर रहा हूं मैं बिल्कुल।